बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखते हैं हमको सुनते कहाँ हो। अस्सलाम वालेकुम। मैं नाज़र अली रंजा, दोस्तों देख रहे हो रंजा वाली अम्मी यूट्यूब चैनल। आज तो शुरू करेंगे आज से शुरू करेंगे अपने यूट्यूब का व्लॉग। डेली बेसिस पे एक व्लॉग बनाएंगे और डेली की रूटीन और मतलब कुछ ना कुछ आपको बताना की बुनियाद पर दिखा। तो ये आपने इस तरह को सपोर्ट करना, लाइक शेयर करना, सब्सक्राइब। अभी हम जा रहे हैं, तो इंजन चला रहे हैं। एक गंदम है, उसको पानी देना है, खाद देनी है, बहुत सारी चीज़ें भी आपको दिखाएंगे आज। Can you help me? I need more energy. Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. There's always a choice. एक दूजी विच पा लो।
एकड़ है इसमें, 1 एकड़ में पानी लगा है। ये पीछे देख रहे हैं आप हमारे यहाँ पे। तो अभी मैं इसमें जिंक सल्फर और वो चीज़ें डाल रहा था, जैसे आप ये देख रहे हैं सारी चीज़ें। ये बाजू काला हुआ तो ये जिंक डाला था, यूरिया की एक गोली डाली है। तो अभी एक और चीज़ आपको दिखाते हैं, वो जो मैं सलाद दिखा रहा हूँ। तो ये मैंने आपको सल्फ़र दिखाना है, जो हमारे पास सल्फ़र है। 2 पैकेट फी एकड़ में फ्लड करूँगा। ये सल्फ़र है तेल दाम के नाम से, और 80 WG। ये देख लें, इसमें सल्फ़र जो है 80% है। इंग्रेडिएंट्स जो है वो बाकी हैं इसमें। ये एग्री ये एक बेसिकली जहर भी है। तो इससे फ़ायदा ये होता है कि जो मकसद है, तो गंदम है, इसको जो कुंगी की बीमारी आती है, जो फूला से फ्लाट सी हो जाती है, उससे बहुत मदद करता है। वो भी इन चीज़ों को फॉलो करें। जैसे हर कोई जो है वो अपनी फसल को पानी और खाद तो देता है, लेकिन ये आजकल की जो ज़मीनें हैं, मौसम है, माहौल है, मकसद जैसे एक फसल निकलती है, दूसरी उसमें लग जाती है, तो ज़मीन को कोई वक्फा टाइम नहीं मिलता, कोई धूप नहीं लगती, और जो जिसमें पंजाबी में कहते हैं ना वरियाल, इस वजह वरियाल कोई नहीं थी, कोई जरखेज़ी नहीं आती इसमें। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ये कंपनियों ने चीज़ें जो ये इंट्रोड्यूस कराई हैं। तो ये चीज़ें ये है वो आजमानी चाहिए, तरीक़ाकारी जो है वो सारी फॉलो अप करनी चाहिए। तो जैसे कि अभी सारी फसलों को बहुत ज़्यादा रेट्स हैं, जैसे मूंगी जो है वो इसको माशाल्लाह से भी 6 से 7 हज़ार तक पहुँच गई। अभी ये जो जनवरी 2023 की डेट में आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसमें भी आज कोई 6,000 से 7,000 तक की जो है मूंगी शुगर का रेट पहुँच गया है। और इसी तरह ये जो गंदम का आज ही रेट 4,000 पे हो गया। तो इसलिए जो ज़िम्मेदार कोशिश कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, दिन पे उनको तरक्की करनी चाहिए। और ये चीज़ें जो न सल्फर, जिंक, पोटाश, ह्यूमिक एसिड, यूरिया, तो ये वक्त पे सारी चीज़ें को डालनी चाहिए। तो उम्मीद है मेरी वीडियो आपको पसंद होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। इस तरह ये दवाइयों के सारे डब्बे से जला देने चाहिए या ज़मीन में दबा देनी चाहिए। तो ये तो वैसे तो ख़त्म होते नहीं है, मतलब ये जो ना ट्रैक्टर जब हल चलाते हैं, हलों में उसमें आड़ जाते हैं, मतलब ये जो मसले मसाइल बनते रहते हैं। तो इसको खुली जगह पर रख के
और इसको आग लगा दें और ये ख़त्म कर दें। ये इस्तेमाल के काबिल तो होती नहीं चीज़ें और करनी भी नहीं चाहिए, ये बहुत ख़तरनाक होती है इंसान की सेहत के लिए। और इस तरह से इनको ख़त्म कर देना चाहिए, जला के या ज़मीन में दफना के। हिसाब से मैं तो कहता हूँ अच्छा कहीं खुली जगह पे जाके इसको जला दें।
पानी पूरा हो गया इसमें। ये थोड़ी सी जगह रह गई पूरे एकड़ में से। इंशाल्लाह ये भी अभी 5 मिनट क्या, अभी 2 मिनट का काम है। तो अभी शाम भी हो गई है, शाम भी हो गई है। काम